Assalamu alaikum dear students. In the previous class we have actually completed this three-dimensional geometry, and now we are on an important concept, and that concept is all about linear programming, a new concept of this class 12th mathematics. So here we have the concept of linear programming. The concept of linear programming was actually initiated by a Russian mathematician. It was first introduced by a Russian mathematician, Leonid Vitalievich Kantorovich. The name of that Russian mathematician who first introduced the concept of linear programming in mathematics, Russian mathematician L.V. Kantorovich, or you can say that Leonid Vitalievich Kantorovich is the name of that Russian mathematician who brought the concept, who initially introduced the concept of linear programming in mathematics. Now, to solve a linear programming problem, we have so many methods. We have graphical method, we have simplex method, we have allocation method, we have so many methods to solve a linear programming problem. Graphical method is included in the syllabus of class 12, but there are so many methods by which we can solve a linear programming problem. One of the most important methods is, and that is called a simplex method. Simplex method is that sort of method by which we can solve a linear programming problem. The concept of this simplex method was again given by a mathematician, George B. Dantzig, in 1947. So George B. Dantzig is the name of that mathematician who brought the concept of simplex method, and simplex method is that sort of method by which we can solve a linear programming problem. As I mentioned earlier, that there are so many methods to solve a linear programming problem, such as simplex method, allocation method, graphical method. So many methods are there, but in our class 12, this the concept of simplex method, allocation method, they are broad concepts. And you must come across these concepts in higher classes in operational research. But in our class 12th, we have the concept, we have the first most method of solving a linear programming problem, and that's called the graphical method. So in our class 12th, in the syllabus of class 12th, we have a review of a method, and that's called graphical method to solve a linear programming problem. लेकिन ग्राफिकल मेथड स्टडी करने से पहले हमें पता होना चाहिए ये लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम एक्चुअली होती क्या है और ये लीनियर प्रोग्रामिंग एक्चुअली क्या है. सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस व्हाट इज लीनियर प्रोग्रामिंग. एज आई हैव मेंशनड, द कंसेप्ट ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग वाज इनिशियली इंट्रोड्यूस्ड बाय अ रशियन मैथमेटिशियन Leonid Vitalievich Kantorovich. So what he actually brought, what is this linear programming? Linear programming actually hai kya? Fir hum baad mein discuss kar lenge ki linear programming problem kya hai aur is linear programming problem ko hum solve kaise karenge by graphical method. As I mentioned, there are so many methods to solve a linear programming problem. One of the most important method is, and that's called the simplex method, which was put forward by a mathematician George B. Dantzig in 1947. But as I have mentioned, this is a broad concept, and you may come across these concepts in higher classes. And in our class 12th, we have the concept of graphical method to solve a linear programming problem. लेकिन graphical method समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि linear programming क्या है. लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम एक्चुअली क्या है या लीनियर प्रोग्रामिंग एक्चुअली क्या है. सो व्हाट इज लीनियर प्रोग्रामिंग. फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस द डेफिनेशन ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग. सो हियर वी आर गोइंग टू डिस्कस द डेफिनेशन ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग. सो व्हाट इज लीनियर प्रोग्रामिंग. ए लीनियर प्रोग्रामिंग इज अ डिवाइस. दिस लीनियर प्रोग्रामिंग इज एक्चुअली अ डिवाइस. एक ऐसा डिवाइस है, एक ऐसा टूल है, एक ऐसा हथियार है जिसे हम क्या कर सकते हैं, विच इज यूज्ड इन डिसीजन मेकिंग.
जो कहां पे यूज होता है, इसकी यूजेज कहां पे है, इन डिसीजन मेकिंग, इन ऑर्डर टू डिसाइड द थिंग्स, कहां पे, इन बिजनेस. सो लीनियर प्रोग्रामिंग इज एक्चुअली यूज्ड इन बिजनेस, इन ऑर्डर टू डिसाइड द थिंग्स, डिसीजन मेकिंग के लिए काम आता है. कहां पे? इन बिजनेस फॉर ऑब्टेनिंग द ऑप्टिमम वैल्यूज, ऑप्टिमम वैल्यू निकालने के लिए, मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए, डिजायरेबल वैल्यूज निकालने के लिए, जो बिजनेस में एक टूल हम यूज करते हैं. क्योंकि जब हम कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो डेफिनेटली हमारे मन में यही बात रहती है कि हाउ टू ऑब्टेन द मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस. तो कैसे हमें एक मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा अगर हम कोई बिजनेस, अगर हम कोई फैक्ट्री, अगर हम कोई इंडस्ट्री, अगर हम कोई फर्म स्टार्ट कर रहे हैं, तो उस फर्म के स्टार्ट करने में, उस स्टार्ट करने से पहले हमारे मन में ये चल रहा होता है कि अगर हम ये बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हम कैसे करेंगे, ये हम कौन कैसे प्रोडक्ट्स को कैसे बनाएंगे, उनकी यूजेज मतलब उनकी फॉर्मेशन में हम कैसे चलेंगे, सच दैट हमें मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंडिचर्स और ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस. तो ये डिसाइड करने के लिए हमारे पास जो डिसीजन मेकिंग होती है कि कैसे हम चलें, राइट, उस टूल, उस हथियार को हम यहां पे मैथमेटिक्स में, यस, लीनियर प्रोग्रामिंग कहते हैं. सो इज अ डिवाइस विच इज यूज्ड इन डिसीजन मेकिंग इन बिजनेस फॉर ऑब्टेनिंग द ऑप्टिमम वैल्यूज, फॉर ऑब्टेनिंग द डिजायरेबल वैल्यूज, फॉर ऑब्टेनिंग द मैक्सिमम प्रॉफिट. मैक्सिमम प्रॉफिट हमें कैसे मिलेगा? ऑफ द क्वांटिटीज इन क्वांटिटीज का सब्जेक्ट टू सर्टन कंस्ट्रेंट्स, लेकिन हमें सर्टन कंस्ट्रेंट्स, हमें सर्टन रेस्ट्रिक्शंस के अंडर काम करना होता है. व्हेन द रिलेशनशिप्स इन्वॉल्वड इन द प्रॉब्लम आर लीनियर, जब इस प्रॉब्लम में जो रिलेशनशिप इन्वॉल्व होती हैं वो लीनियरली होती हैं. यानी लीनियरली कैसे होती है वो हम अभी सीखेंगे जब हम इस डेफिनेशन को इलस्ट्रेट करेंगे. लेकिन सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग एक्चुअली है क्या? सो लीनियर प्रोग्रामिंग इज एक्चुअली अ डिवाइस, ये एक ऐसा टूल है, एक ऐसा हथियार है जिसे हम कहां पे यूज कर सकते हैं, बिजनेस में. कहां पे? इन ऑर्डर टू डिसाइड द थिंग्स. हम चीजों को डिसाइड कैसे करेंगे, हम कैसे चलेंगे बिजनेस में, कैसे चलेंगे सच दैट हमें मिलेंगे ऑप्टिमम वैल्यूज, यानी हमें मिलेंगे डिजायरेबल वैल्यूज, हमें मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस. सपोज हम कोई फर्म स्टार्ट कर रहे हैं, कोई प्रोडक्ट्स उस फर्म में से निकाल रहे हैं, तो उस प्रोडक्ट्स को हम कैसे बनाएंगे, एक्स टाइप ऑफ प्रोडक्ट या फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट और सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को कैसे बनाएंगे, सच दैट फिर उन प्रोडक्ट्स को बेच के हमें मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट. तो ये चीज डिसाइड करने के लिए हमारे पास जो हथियार होता है, हमारे पास जो टूल होता है, दैट्स कॉल्ड लीनियर प्रोग्रामिंग. सो लीनियर प्रोग्रामिंग इज जस्ट यूज्ड इन बिजनेस टू डिसाइड द थिंग्स, हाउ वी कैन मेक द प्रोडक्ट्स, हाउ वी कैन सेल द प्रोडक्ट्स, हाउ वी कैन, इन ऑर्डर टू गेट मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस. और वहां पे जो हम टूल यूज करते हैं उसे कहते हैं लीनियर प्रोग्रामिंग. तो लीनियर प्रोग्रामिस्ट का यही काम होता है कि वो हमें बताए कि आपके बिजनेस में आपने कैसे चलना है, आपने प्रोडक्ट्स को कैसे बनाना है, आपने किन रेस्ट्रिक्शन को फॉलो करना है, प्रोडक्ट एक्स को बनाने में कितना टाइम लगा देना है, प्रोडक्ट वाई को मिक्स करने के लिए, पैक करने के लिए कितना टाइम लगा देना है, राइट, सच दैट आपको मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट. एंड इस लीनियर प्रोग्रामिंग का कि यही यूजेज है, इस लीनियर प्रोग्रामिस्ट का यही काम है कि ये हमें बता पाए कि अपने बिजनेस में आपको कैसे चलना है, कैसे फॉलो करनी है इंस्ट्रक्शंस, कैसे फॉलो करने हैं रेस्ट्रिक्शंस, सच दैट आपको मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस. एंड दैट टूल दैट वी यूज इन डिसीजन मेकिंग इन बिजनेस इज कॉल्ड लीनियर प्रोग्रामिंग. नाउ टू इन ऑर्डर टू मेक दिस डेफिनेशन क्लियर, वी विल गो थ्रू एन इलस्ट्रेशन. हम एक सिंपल एग्जाम्पल से होके जाएंगे, जिस सिंपल एग्जाम्पल से हमें पता चलेगा कि क्या होती है एक्चुअली लीनियर प्रोग्रामिंग और इस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम का स्ट्रक्चर क्या होता है. तो सपोज हमारे पास कोई फर्म है, हमारे पास कोई इंडस्ट्री है, हमारे पास कोई फैक्ट्री है जो टू टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करती है. सपोज एक है प्रोडक्ट फर्स्ट और दूसरा है प्रोडक्ट सेकंड. अब प्रॉफिट हम ऐसे भी कमा सकते हैं कि
मतलब कोई प्रोडक्ट कम दाम में लेके आओ, फिर मतलब हायर प्राइसेस में उसको बेच लो, तो ऐसे भी हमें मतलब प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन लीनियर प्रोग्रामिंग में ऐसा पॉसिबल नहीं है। लीनियर प्रोग्रामिंग में प्राइसेस आर कंसिडर्ड टू बी कॉन्स्टेंट, प्राइसेस आर कंसिडर्ड टू बी कॉन्स्टेंट इन लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम। सो यू कैनॉट हाइक द प्राइसेस इन ऑर्डर टू मेक यूर बेस्ट प्रॉफिट। नो, यू हैव टू फॉलो सम पाथ, यू हैव टू फॉलो सम रेस्ट्रिक्शंस, यू हैव टू फॉलो यूर लीनियर प्रोग्रामिस्ट इन ऑर्डर टू गेट मैक्सिमम प्रॉफिट ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसिस। तो कैसे करेंगे ये समझेंगे हम इस सिंपल एग्जाम्पल से। तो सपोज आपके पास कोई फर्म है, कोई फैक्ट्री है जो टू टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती है, प्रोडक्ट फर्स्ट एंड प्रोडक्ट सेकेंड। तो सपोज प्रोडक्ट फर्स्ट आपके पास है और प्रोडक्ट सेकेंड आपके पास है, एंड दीज टू टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स, आप इनको बनाने के लिए सपोज आपको दो प्रोसेस से होके जाना पड़ता है। सपोज फर्स्ट प्रोसेस इज मिक्सिंग एंड सेकेंड प्रोसेस इज सपोज पैकेजिंग। एक फर्म टू टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करती है, प्रोडक्ट फर्स्ट एंड प्रोडक्ट सेकेंड। ये दो प्रोडक्ट्स बनाने के लिए सपोज हमें दो प्रोसेस से जाना पड़ेगा, एक प्रोसेस है मिक्सिंग और दूसरी प्रोसेस है पैकेजिंग। सपोज फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट, अगर एक यूनिट आप ले लोगे, एक प्रोडक्ट आप फर्स्ट टाइप का ले लोगे, उसको मिक्स करने के लिए सपोज आपको 5 आवर्स लगते हैं। इन ऑर्डर टू मिक्स द फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट, वन प्रोडक्ट ऑफ फर्स्ट टाइप, यू नीड 5 आवर्स, एंड सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट सपोज यू नीड 4 आवर्स। और आपके पास जो मैक्सिमम कैपेसिटी अवेलेबल है, मैक्सिमम कैपेसिटी अवेलेबल ऑफ ईच प्रोडक्ट फॉर ईच ऑपरेशन, मैक्सिमम कैपेसिटी जो आपके पास सपोज अवेलेबल है फॉर ईच ऑपरेशन, मैक्सिमम कैपेसिटी मतलब आपको फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट, एक फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए 5 आवर्स लगते हैं, और दूसरे टाइप ऑफ एक प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए सपोज 4 आवर्स लगते हैं। लेकिन आपका लीनियर प्रोग्रामिस्ट जो बैठा है, जो आपको कह रहा है कि आपने कैसे चलना है सच दैट यू विल गेट द मैक्सिमम प्रॉफिट, वो आपको कह रहा है कि आपके पास मैक्सिमम कैपेसिटी जो अवेलेबल है दैट आर 20 आवर्स। मतलब 20 आवर्स के अंदर आपको ये काम दोनों काम आपको करने हैं। मतलब फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट को मिक्स करना है, सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को मिक्स करना है। आपके पास जो हाईएस्ट अवेलेबल टाइम है वो आपके पास 20 आवर्स है। आप 20 आवर्स से आगे नहीं जा सकते हो। अगर आप 20 आवर्स से आगे गए तो आपको मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं मिलने वाला। फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट, एक प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए 5 आवर्स लगते हैं, और सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए, एक प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए आपको 4 आवर्स लगते हैं। लेकिन आपके पास जो मैक्सिमम टाइम अवेलेबल है दैट आर 20 आवर्स। सेम इज फॉर द नेक्स्ट प्रोसेस। सपोज फर्स्ट टाइप ऑफ एक प्रोडक्ट को मिक्स, एक प्रोडक्ट को पैकेज करने के लिए आपको लगते हैं सपोज 4 आवर्स या 6 आवर्स, और सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट, एक प्रोडक्ट को पैक करने के लिए आपको लगते हैं 5 आवर्स, और आपके पास जो मैक्सिमम कैपेसिटी अवेलेबल है सपोज दैट आर 25 आवर्स। यानी 25 आवर्स से आगे आप नहीं जा पाओगे। इस पैकेजिंग मिक्सिंग को आपने 20 आवर्स के अंदर फिनिश कर देना है, पैकेजिंग को आपने 25 आवर्स के अंदर ये खत्म कर देना है, फिनिश कर देना है, तभी आपको मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट। तो आपके पास ये रेस्ट्रिक्शंस बनती हैं। दीज रेस्ट्रिक्शंस इन लीनियर प्रोग्रामिंग आर कॉल्ड कंस्ट्रेंट्स। इन्हें हम कंस्ट्रेंट्स कहते हैं, क्योंकि आपके पास मतलब कोई बिजनेस कर रहे हो तो आप मिक्सिंग के लिए कोई भी टाइम लगा सकते थे, पैकेजिंग के लिए कोई भी टाइम लगा सकते थे। लेकिन नहीं, आपका लीनियर प्रोग्रामिस्ट जो बैठा है, जो आपको कह रहा है कि ये काम आपने इतने ही टाइम में फिनिश कर देना है तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा, पैकेजिंग आप मिक्सिंग आपको इतने ही टाइम में फिनिश कर देना है तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा, पैकेजिंग आपको इतने ही टाइम में फिनिश कर देना है तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो यू हैव टू फॉलो दीज रेस्ट्रिक्शंस, राइट? सो
एक प्रोडक्ट को हमारे पास लगते हैं 5 आवर्स मिक्स करने के लिए और सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को 4 आवर्स लगते हैं मिक्स करने के लिए। सिमिलरली पैकेजिंग करने के लिए आपको 6 आवर्स लगते हैं फर्स्ट टाइप प्रोडक्ट एक प्रोडक्ट को, और सिमिलरली दूसरे प्रोडक्ट को सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट में जो एक प्रोडक्ट आपका है उसको लगते हैं 5 आवर्स पैकेजिंग करने के लिए। अब सपोज हमारे पास ये फर्म जो है ये एक्स नंबर ऑफ फर्स्ट प्रोडक्ट बनाती है और वाई नंबर ऑफ यस प्रोडक्ट सेकंड बनाती है। तो अगर एक प्रोडक्ट को 5 आवर्स लगते हैं मिक्स करने के लिए, एक्स प्रोडक्ट्स को कितने कितना लगेगा? 6x, राइट, सॉरी 5x। सिमिलरली अगर आपको 4 आवर्स लगते हैं सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को मिक्स करने के लिए, एक मतलब प्रोडक्ट को, तो वाई प्रोडक्ट्स का कितना टाइम लगेगा? दैट इज 4y। सो 5x प्लस 4y जो टोटल अवेलेबल टाइम आपके पास है, दैट आर मैक्सिमम, द मैक्सिमम टाइम इज 20 आवर्स। मीन्स यू हैव टू फिनिश द वर्क एट मोस्ट 20 आवर्स, यानी आपका सबसे हाईएस्ट टाइम जो अवेलेबल है वो है 20 आवर्स। आप इसे 20 आवर्स तक खत्म कर सकते हो या 20 आवर्स से पहले ही खत्म कर सकते हो। सो लेस आर इक्वल टू 20। 20 से आगे आप नहीं जा पाओगे, तब आपको मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं मिलेगा। सो पहला कंस्ट्रेंट, पहली जो रेस्ट्रिक्शन, पहली जो लीनियर इनइक्वेशन आपके पास अवेलेबल बनती है, क्या बनती है? 5x प्लस 4y इज लेस आर इक्वल टू 20। सेम इज द केस फॉर पैकेजिंग। सपोज एक फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट को, एक प्रोडक्ट को पैक करने के लिए 6 आवर्स लगते हैं, तो एक्स नंबर ऑफ प्रोडक्ट का कितना टाइम लगेगा? दैट इज 6x आवर्स। प्लस सिमिलरली सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट का, एक प्रोडक्ट का मिक्स करने के लिए 5 आवर्स लगते हैं, तो वाई नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स को कितना कितना लगेगा? दैट इज 5y। लेकिन आपके पास जो मैक्सिमम अवेलेबिलिटी है वो कितना है? 25। यानी आप इन दोनों नंबर ऑफ आइटम्स को, प्रोडक्ट्स को पैकेज कर सकते हो। आपके पास जो हाईएस्ट टाइम अवेलेबल है वो है 25 आवर्स। सो यू हैव टू कंप्लीट विद इन 25 आवर्स, मीन्स लेस आर इक्वल टू 25। तो ये आपके पास रिस्ट्रिक्शंस बनती है। इन रिस्ट्रिक्शंस इन लीनियर प्रोग्रामिंग आर टर्म्ड एज कंस्ट्रेंट्स। सो ऑन द बिहाफ ऑफ दैट, दीज कंस्ट्रेंट्स आर टर्म्ड एज स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स। दे आर नोन एज स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स। द रिस्ट्रिक्शंस यू हैव टू फॉलो सच दैट यू कैन गेट द मैक्सिमम प्रॉफिट। दे आर रिप्रेजेंटेड बाई द इन इक्वेशन। डेफिनेटली यहां पर इन इक्वेशन ही बनेगी, क्योंकि हाइएस्ट अवेलेबल जो टाइम आपके पास अवेलेबल है, एट मोस्ट जो आपके पास है वो है 20 आवर्स। अगर आप 20 आवर्स तक इसे खत्म कर पाए तो आपको मिलेगा मैक्सिमम प्रॉफिट। तो आप इसे 19 आवर्स में ही खत्म कर सकते हो, 18 आवर्स में ही खत्म कर सकते हो। ये तो या इक्वल टू 20 आवर्स या लेस देन 20 आवर्स। तो दैट इज वाई 5x प्लस 4y इज लेस आर इक्वल टू 20। एंड फॉर पैकेजिंग यू हैव 6x प्लस 5y इज लेस आर इक्वल टू 25। तो आपके पास ये रेस्ट्रिक्शन बनती है, एंड इन रेस्ट्रिक्शन को लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में हम स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट कहते हैं। एंड सिमिलरली हम ऑब्वियसली लेते हैं कि x मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0, y मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0, बिकॉज x इज द नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, y इज द नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स। अब अगर आप कोई बिजनेस करना चाहोगे तो आप बैठ के तो बिजनेस नहीं कर सकते ना, आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो प्रोडक्ट x नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बनाने पड़ेंगे ना, y नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स आपको बनाने पड़ेंगे, इसलिए x कुछ होना चाहिए तभी तो आप बिजनेस कर पाओगे। आपके पास कोई नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स होने चाहिए। सो x मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0, ये नेगेटिव नहीं हो सकता है। क्यों? मतलब x नंबर ऑफ आइटम्स पहले आपको बनाने पड़ेंगे तभी आप बिजनेस करोगे। तो x मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0, y मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0। x इज द नंबर ऑफ फर्स्ट टाइप ऑफ दीज प्रोडक्ट्स एंड y इज द नंबर ऑफ सेकंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स। सो फर्स्ट यू हैव टू फार्म द प्रोडक्ट्स। आपके पास पहले कुछ होना चाहिए तभी आप बिजनेस करोगे। तो दैट इज वाई एक्स मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0, वाई मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू 0। ग्रेटर आर इक्वल टू 0 का हम कहेंगे नॉन नेगेटिव। तो ये भी आपके पास रेस्ट्रिक्शंस बनती है, क्योंकि आपने पहले सबसे पहले आपने कुछ डालना है, सबसे पहले आपने कुछ काम करना है तभी आपका बिजनेस स्टार्ट होगा। सो दैट इज वाई ये आपके पास कंस्ट्रेंट बनते हैं। लेकिन ये कौन से कंस्ट्रेंट है? एक्स ग्रेटर आर इक्वल टू 0 नॉन नेगेटिव, वाई ग्रेटर आर इक्वल टू नॉन नेगेटिव। दैट इज वाई दीज कंस्ट्रेंट्स आर टर्म्ड एज नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स।
non-negativity constraints. These are termed as structural restrictions, structural constraints, and these are known as non-negativity constraints. अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, तो वो हम नेट रेवेन्यू की बात करेंगे. नेट रेवेन्यू इन ईच प्रोडक्ट, नेट रेवेन्यू पर प्रोडक्ट. सपोज फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट, एक प्रोडक्ट को बनाने में जो आपको रेवेन्यू मिलता है, सपोज वो आपको मिलता है 5 रुपीज. और सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट को बनाने में, जो एक प्रोडक्ट बनाने में जो आपको रेवेन्यू मिलता है, सपोज वो आपको मिलता है 6 रुपीज. राइट, तो 5 रुपीज आपको मिलता है, 5 रुपीज आपको मिलता है एक प्रोडक्ट फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट बनाने में, और सेकेंड टाइप ऑफ प्रोडक्ट बनाने में जो रेवेन्यू आपको मिलता है एक प्रोडक्ट में, वो आपको मिलता है 6 रुपीज. राइट, हाँ जी. तो ये बन गए स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स ऑफ द लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, ये बन गए नॉन नेगेटिविटी दीज कंस्ट्रेंट्स ऑफ अ लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम. नाउ सपोज हमें नेट रेवेन्यू पर यूनिट प्रोडक्ट जो फर्स्ट प्रोडक्ट में मिल रहा है वो 5 रुपीज है, यानी एक प्रोडक्ट में, फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट के एक प्रोडक्ट में हमें 5 रुपीज रेवेन्यू मिल रहा है, और सेकेंड टाइप के एक प्रोडक्ट में हमें 6 रुपए का रेवेन्यू मिल रहा है. तो एक्स नंबर ऑफ फर्स्ट टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स में से कितना रेवेन्यू मिलेगा, दैट इज 5 into x, सो 5x प्लस यस 6 into y, सो 6y. तो ये मिलेगा हमें नेट रेवेन्यू ऑफ ऑल द प्रोडक्ट्स ऑफ फर्स्ट टाइप एंड सेकंड टाइप, एक्स नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स ऑफ फर्स्ट टाइप एंड वाई नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स ऑफ सेकंड टाइप. तो ये जो फंक्शन हमारे पास बनती है, इसको हम लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में Z से डिनोट करते हैं, क्योंकि ये हमारा मेन ऑब्जेक्टिव रहता है, ये हमारा नेट रेवेन्यू रहता है, और इसी नेट रेवेन्यू को हम कैसे मैक्सिमाइज करेंगे, इसको कैसे ऑप्टिमाइज करेंगे, इसका सबसे अच्छा वैल्यू हम कैसे निकालेंगे इन ऑर्डर टू गेट मैक्सिमम प्रॉफिट. सो ऑन द बिहाफ ऑफ दैट, दिस फंक्शन इज टर्म्ड एज ऑब्जेक्टिव फंक्शन. ये हमारा मेन ऑब्जेक्टिव रहता है in order to get the maximum revenue, because when you get the maximum revenue, you will get the maximum profit on the basis of least expenses. So 5x plus 6y, ye banti hai hamari objective function in case of linear programming problem. Right, so ye thi ek simple si illustration of a linear programming problem, how to form a linear programming problem, and what would be the structure of a linear programming problem. So the structure of linear programming problem is just like that. It contains 3 parts. Yes, first part is called the objective function. Objective function mein hamare paas kya rehta hai, net revenue, jisko hum optimize fir karte hain, maximize ya minimize karte hain, aur hamare paas rehte hain restrictions. Hame kin restrictions ke under kaam karna padega such that hame milega maximum profit, and that are called structural constraints. बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हमारे पास कोई प्रोडक्ट होना चाहिए, प्रोडक्ट एक्स होना चाहिए, प्रोडक्ट वाई होना चाहिए. सो एक्स मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू जीरो, सिमिलरली वाई मस्ट बी ग्रेटर आर इक्वल टू जीरो. एक्स इज ग्रेटर आर इक्वल टू जीरो इज नॉन नेगेटिव, बिकॉज व्हाट सो एवर इज ग्रेटर आर इक्वल टू जीरो इज नॉन नेगेटिव, एंड दैट्स वाई दीज कंस्ट्रेंट्स, दीज रेस्ट्रिक्शंस आर टर्म्ड एज नॉन नेगेटिविटी दीज कंस्ट्रेंट्स. सो एवरी लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम इन इट्स स्टैंडर्ड फॉर्म consists of 3 parts. तो यहां पर mention कर देंगे, every linear programming problem, every linear programming problem in its standard form, in its standard form consists of 3 parts. Consists of 3 parts. So every linear programming problem in its standard form consists of 3 parts. Pehla part kya? Objective function. First part, that's called objective function. Second one is called structural constraints. Structural constraints. And third one is called non-negativity constraints.
So every linear programming problem in its standard form has three parts. One is called the objective function. Second is called the structural constraints. And the third one is called the non-negativity constraints. So this would be the structure of an LPP, means linear programming problem. So linear programming problem का structure बिल्कुल ऐसे होता है जिसमें तीन parts होते हैं. Objective function आपके पास होती है, वो हमने यहाँ से learn किया है, illustration से learn किया है कि क्या होती है ये objective function. Structural constraints ये भी हम जान चुके हैं कि what are structural constraints. और हमारे पास होते हैं non-negativity constraints, वो भी हम समझ चुके हैं from the illustration कि क्या होते हैं ये non-negativity constraints, right? Now इस LPP को, इस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को नाउ हमें सॉल्व करना पड़ेगा. तो जैसे हमने प्रीवियसली बता दिया है कि इस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास बहुत सारे मेथड्स हैं. सिंप्लेक्स मेथड है, एलोकेशन मेथड है, बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन वो मेथड्स आप हायर क्लासेस में सीखेंगे. तो इन आवर क्लास 12th वी हैव द मेथड एंड दैट्स फेमिलियरली नोन एज, पॉपुलरली नोन एज graphical method of solving a linear programming problem. Graphical method. So कैसे हम graphical method से solve करेंगे इस linear programming problem को? तो graphical method हम अलग से सीखेंगे क्या होता है, लेकिन थोड़ा बहुत हम यहां पे discuss कर लेंगे कि graphical method में हम क्या करते हैं. graphical method में सबसे पहले ये structural constraints जो आपके पास available होते हैं और non-negativity constraints जो आपके पास available होते हैं, वो हम प्लॉट करते हैं ऑन ए ग्राफ, ऑन ए ग्राफ पेपर, राइट? तो स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स को अगर हम देखेंगे, ये क्या है, दीज आर इन इक्वेशंस. 5x plus 4y is less or equal to 20, 6x plus 5y is less or equal to 25. तो 5x plus 4y is less or equal to 20 एक इनइक्वालिटी है, और जब हम एक इनइक्वालिटी को प्लॉट करेंगे तो वो क्या देगा, ए लीनियर इनइक्वेशन. फर्स्ट, a linear equation in two variables represents a straight line, but a linear inequation in two variables always represents a region. तो जब हम इस पहले structural constraint को plot करेंगे on a graph paper, हमें एक region मिलेगा, right? Similarly, जब हम इस second structural constraint को plot करेंगे on a graph paper, हमें एक दूसरा region मिलेगा, because a linear equation in two variables represents a straight line, but a linear inequation in two variables represents a region. फिर हम उस region को plot कैसे करते हैं? तो हमें यहां से मिलेंगे regions, उन सारे regions का जो common region बनेगा, उस common region को हम यहां पे linear programming problem में feasible region कहते हैं. इसके हम definition भी कर देंगे बाद में, feasible region. So फिर ये feasible region हमें दो types का मिल सकता है, या bounded या unbounded. Bounded in the sense it would be bounded all sides by line segments, and unbounded means it would be open on one of the two sides, or out of four sides, out of five sides, on one side or on two sides it would be open. So that time it would be unbounded. So hame ya feasible region bounded milega ya feasible region unbounded milega. Fir hame us feasible, agar ye bounded hai to unbounded ke liye ek alag sa method hai, fir ek do steps और करने पड़ते हैं. तो अगर आपका बाउंडेड फीजिबल रीजन बाउंडेड आ रहा है, तो हमें उस फीजिबल रीजन के वर्टिसेस चाहिए, क्योंकि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम की ऑप्टिमाइजेशन जो होती है, मैक्सिमाइज या मिनिमाइज, वो हमें कॉर्नर इन्हीं वर्टिसेस पे मिलता है. एंड दीज वर्टिसेस इन लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम ऑफ अ फीजिबल रीजन आर टर्म्ड एज कॉर्नर पॉइंट्स. तो हमें लोकेट करने पड़ते हैं कॉर्नर पॉइंट्स. कॉर्नर पॉइंट के अपने अपने वैल्यू कोऑर्डिनेट्स होंगे एक्स वाई एक्स वाई एक्स वाई एक्स वाई. फिर हम एक्स का वैल्यू यहां पे जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन यहां से बन रही थी 5x plus 6y जिसको हमने जेड से डिनोट किया था, तो एक्स का वैल्यू यहां पे पुट कर देंगे, वाई का वैल्यू यहां पे पुट कर देंगे, हमें मिलेगा वैल्यू ऑफ जेड. फॉर डिफरेंट कॉर्नर पॉइंट्स वी वुड हैव डिफरेंट वैल्यूज ऑफ जेड, and out of all the values of z जो बड़ा होगा, that would be the maximum, and out of all the values of z जो छोटा होगा, that would be the required minimum. So ऐसे हम सॉल्व करेंगे एक लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को बाय ग्राफिकल मेथड. लेकिन ग्राफिकल मेथड हम डीपली पढ़ेंगे, पढ़ना है हमें, और इसे हम यूटिलाइज फिर कैसे करेंगे एक्सरसाइजेस में, एग्जांपल्स में, लेकिन ये चीज हम देखेंगे
अगले क्लास में, लेकिन सबसे पहले हमने यहां पे क्लियर कर दिया कि लीनियर प्रोग्रामिंग एक्चुअली है क्या, ये हमें कहां कहां पे काम आता है, किस में काम आता है, इन ऑर्डर टू डिसाइड द थिंग्स फॉर ऑब्टेनिंग द मैक्सिमम प्रॉफिट इज ऑन द बेसिस ऑफ लीस्ट एक्सपेंसेस। तो ये हम यूज कहां पे करते हैं, इस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम बनती कैसे है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। नाउ ये लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम जो आपके पास अवेलेबल होगी, दो तरह की होगी। एक तरह की होगी कि आपके आपकी ऑब्जेक्टिव फंक्शन दे रखी होगी, आपके स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स दे रखे होंगे, आपके नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स दे रखे होंगे। सो यू हैव टू डायरेक्टली सॉल्व दिस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम बाय ग्राफिकल मेथड। दूसरा होगा, अगर आपको पहले फॉर्मेशन ऑफ एलपीपी करना पड़ेगा, यानी बनानी पड़ेगी लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, तो उसमें क्या होगा, थ्योरेटिकली दे रखा होगा कि फर्म प्रोड्यूसेस प्रोडक्ट्स फर्स्ट एंड सेकंड इन सच ए वे, तो ये सब कुछ दे रखा होगा थ्योरेटिकली। तो पहले उस थ्योरेटिकल को हमें इस फॉर्म में लेना पड़ेगा, फिर से सॉल्व करना पड़ेगा भाई ग्राफिकल मेथड। तो ये था इंट्रोडक्शन ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम एंड इंट्रोडक्शन हाउ टू व्हाट वुड बी द स्ट्रक्चर ऑफ दिस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम एंड हाउ मेनी पार्ट्स डज इट कंटेन। एंड ग्राफिकल मेथड जो हम अगली क्लास में पढ़ने वाले हैं, उसमें हम ये सीखेंगे कि इस लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को हम ग्राफिकली सॉल्व कैसे करेंगे, बोथ फॉर बाउंडेड फीजिबल रीजन एज वेल एज फॉर अनबाउंडेड फीजिबल रीजन, बट दैट वी विल डू इन द नेक्स्ट क्लास।